नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर वीके सिंह और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आदित्य होम्यो हाल। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे जस्टिसिया आधाटोडा मदर टिंचर के बारे में। आज हम लोग इस वीडियो में इसके कुछ बेहतरीन उपयोग के बारे में जानेंगे कि ऐसी कौन कौन सी परेशानियां हैं, बीमारियां हैं जिसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है और उसका अच्छा रिजल्ट मिलता है। तो चलिए जानते हैं। हमारी पहली अवस्था है कि यदि आपको सर्दी, खांसी, ब्रोंकाइटिस, थाइसिस, निमोनिया की प्रथम अवस्था है, यानी आपको ये सारी चीजें अभी शुरू हुई हैं, नई हैं, तो वैसी अवस्था में जस्टिसिया आधाटोडा मदर टिंचर का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। खांसी हो गया, सर्दी हो गया, या निमोनिया की शिकायत है, ब्रोंकाइटिस है, या थाइसिस की बीमारी है, इन सभी में इसका इस्तेमाल होता है। जैसे ही यह सारी चीज़ें अभी शुरुआत हुई हैं, उसी समय इसका इस्तेमाल अगर करते हैं तो तुरंत इसका असर होता है और इस चीज़ें तुरंत ठीक हो जाती हैं। हमारी दूसरी अवस्था होती है कि यदि आपको प्रत्येक साल जाड़े के दिनों में ही आपको खांसी हो जाती है, जैसे ही ठंड का दिन आता है, जाड़े का दिन आता है, आपको खांसी होने लगती है, या आप कोई ठंडी चीजें खा लेते हैं तो आपको खांसी होने लगती है, तो वैसी अवस्था में भी आपको जस्टिसिया आधाटोडा मदर टिंचर का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए। हमारी तीसरी अवस्था होती है यदि शिशुओं की हुपिंग खांसी है, बच्चा खांसते खांसते जैसा लगता है कि उसका दम घुट जाएगा, उसका शरीर जो है कड़ा होने लगता है, कय होने लगती है, तो वैसी अवस्थाओं में भी जस्टिसिया आधाटोडा मदर टिंचर का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए। हमारी चौथी अवस्था होती है कि यदि आपको ऐसा लगता है कि आपके छाती में या सीने में जो है सर्दी का स्राव भरा हुआ है, सर्दी भरा हुआ है, बलगम भरा हुआ है, और गले में घड़-घड़ की आवाज आती है, आप उसको निकालने के लिए बार बार खांसते हैं, पर खांसने के बाद बहुत मामूली सी सर्दी बाहर निकलती है, कफ बाहर निकलता है। उसी कफ को निकालने के लिए आप बार बार खांसते हैं, लेकिन कफ बहुत थोड़ा सा निकलता है। तो यदि आपको ऐसा भी लक्षण अगर दिखाई दे रहा है तो उसमें भी जस्टिसिया आधाटोडा मदर टिंचर का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल कैसे करना है? तो यदि ये सारी चीजें बहुत ज्यादा हैं तो आप 10-10 बूंद सुबह, दोपहर, शाम तीनों टाइम आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा ये बीमारी कम हो जाने के बाद आप 10-10 बूंद सुबह शाम इसे ले सकते हैं। अगर आपको थोड़ा आराम मिलने लगता है तो आप इसे 1 से 1.5 महीने तक इस्तेमाल करिए। ये समस्या आपको हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। तो यदि जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियोज को लाइक करें, शेयर करें, और कमेंट में यदि आपको किसी और रोग से संबंधित जानकारियाँ चाहिए तो ज़रूर बताएं। धन्यवाद।